नमस्कार। रसोई के चमत्कार में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आजकल मौसम ऐसा चल रहा है कि हर कोई खांसी जुकाम से परेशान दिखता है। तो आज हम इसी परेशानी को कम करने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे आपके साथ शेयर कर रहे हैं। पहला नुस्खा है, इसके लिए हमें चाहिए तुलसी के पत्ते 5, साबुत काली मिर्च 4, दालचीनी का 1 छोटा सा टुकड़ा, अदरक 1 छोटा टुकड़ा क्रश किया हुआ, शहद 1 चम्मच, पानी 1 गिलास। अब हम गैस को ऑन कर लेते हैं। पैन में 1 गिलास पानी डालकर तुलसी के पत्ते तोड़कर डालते हैं। दालचीनी भी डालेंगे और काली मिर्च साबुत भी इसमें डाल देते हैं। अब क्रश किया हुआ अदरक भी डाल लेते हैं। इन सब चीजों को डालकर इसे ढककर उबलने देते हैं। उबाल आ गया है। अब गैस को सिम पर कर लेते हैं। पानी लगभग आधा बच गया है। 1 कप में 1 चम्मच शहद डाल लेते हैं और इस काढ़े को इस कप में छान कर डाल लेंगे। यह लीजिए, तैयार है हमारा खांसी दूर करने का काढ़ा। अब इस काढ़े को सुबह बेड टी की तरह गरम गरम ही पीना है। ध्यान रहे, इसके पीने के बाद 1 घंटे तक पानी नहीं पीना। यदि बहुत ज्यादा प्यास लगी हो तो आधे घंटे के बाद गर्म पानी पी सकते हैं। इस काढ़े को एक बार सुबह और एक बार रात को सोते समय लेने से लाभ होता है। अपने और परिवार के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए आप इसे बनाइए और सेवन कीजिए और अपने अनुभव रसोई के चमत्कार पर अवश्य शेयर कीजिएगा। वॉच करने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।